तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। तो उम्मीद है आप ठीक होंगे। तो आज हम जाने वाले हैं chandaak, जहाँ पर बहुत ही अच्छी लोकेशन है। कुछ अच्छी लोकेशन हम आपको दिखाएंगे भी, और वहाँ पे जो जो हो सके हम आपको बताएंगे। इसके बारे में जितनी जानकारी होगी वो हम बता सकेंगे आपको। तो हम ज़्यादा वीडियो को लंबा नहीं करेंगे, और वैसे वीडियो लंबी हो चुकी है तो आप देख लेना। फिर भी जो भी आपको अच्छा लगे उतना देखना, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। तो हम चलते हैं अपनी वीडियो की ओर।
हेलो फ्रेंड, हम पहुंच चुके हैं chandaak में, जो कि pithoragarh में है। और यहाँ पे एक क्रॉस पॉइंट हमने देखा तो यहाँ पे हम आ गए। यहाँ पे काफ़ी अच्छी जगह है। तो ये हैं हमारे मित्तल भैया, हेलो बोल रहे हैं हमें। तो आगे जाके हम देखेंगे कैसा है हमारा pithoragarh। बहुत ही प्यारा pithoragarh दिखेगा यहाँ से। आपने कभी ऐसा नहीं देखा होगा, pithoragarh के लोगों ने ज़रूर देखा है हमेशा, पर ऐसा बाहर के लोगों ने कभी नहीं देखा होगा। तो हाँ फ्रेंड्स, ये एक टूरिस्ट प्लेस भी है, आप लोग यहाँ पे आ सकते हैं। काफ़ी अच्छी लोकेशन है घूमने के लिए। तो मैं आपको और भी अच्छी चीज़ें दिखाता हूँ। पहले ये देखिए, आप कुछ लोग यहाँ पे फ़ोटो भी खींच रहे हैं। तो हम भी एक बार ऊपर चढ़ेंगे, ऊपर जाके देखेंगे कैसा जो नज़ारा है। तो चलते हैं। तो मैं अब ऊपर चढ़ जाता हूँ, पर हमें ऊपर ध्यानपूर्वक चढ़ना पड़ेगा। अगर पैर फिसला तो नीचे गिर सकते हैं, चोट लगेगी काफ़ी। तो ऊपर चढ़ जाते हैं। तो अभी आपको बहुत ही अच्छा सा और सुंदर सा नज़ारा और देखने को मिलेगा। तो मज़े लीजिए इस नज़ारे के। हम मिलते हैं आपसे आगे। तो हे गाइस, हम पहुंच चुके हैं मेघना होटल। आपने बोर्ड तो पढ़ ही लिया होगा पीछे। तो यहाँ पे काफ़ी अच्छी लोकेशन हमें मिली, तो हम यहाँ आ गए देखने के लिए। तो अभी नाइट मोड होने वाला है। कितने अच्छे से ये सजाया है, आप देख सकते हैं। मुझे तो बहुत ही प्यारा लग रहा है। तो चलिए हम अंदर चलते हैं। तो हाँ दोस्तों, इस जगह पे भी लोग आते हैं और यहाँ से भी काफ़ी अच्छा नज़ारा दिखता है pithoragarh का। आप देख सकते हैं, मैं अभी आपको दिखाऊंगा यहाँ से। तो यहाँ पे देखिए काफ़ी लोग बैठे हैं, कुछ लोग फ़ोटो खींच रहे हैं, कुछ खा रहे हैं। और ये आप देख सकते हैं मेघना होटल है ये। और अब दिखाते हैं हम आपको pithoragarh का व्यू। तो इवनिंग व्यू ऐसा है। और नाइट व्यू देखना है तो आगे चलिए हमारे साथ। तो दोस्तों, आपने वीडियो देख ली है। कैसी लगी आपको ये वीडियो ज़रूर बताइए कमेंट बॉक्स में जाके। और जो भी आपको लगता है इस वीडियो में कुछ कमी रह गई है तो वो मुझे ज़रूर बताइए। मेरी गलतियाँ ज़रूर बताइए, मैं कहाँ पे मैंने कौन सी गलती की वो भी बताइए। और आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। और जो इस चैनल पे नए हैं वो ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आगे भी हम और भी अच्छी अच्छी वीडियो लाएंगे। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और सपोर्ट करें मुझे। तो उम्मीद है आप मुझे सपोर्ट करेंगे। तो इसी के साथ मैं आपसे विदा लेता हूँ और नेक्स्ट वीडियो में तुरंत मिलेंगे हम। तो थैंक यू और आप सभी का स्वागत है मेरी नेक्स्ट वीडियो।